हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। सो गाइस, ये मेरा थर्ड व्लॉग है मेरे चैनल से। जैसे कि मेरे दो चैनल हैं, एक तो @ फैमिली वाला और एक है मेरा वो गरिमा पनोटे ब्लॉग्स। सो गाइस, ये देखो, ये मेरा छोटा भाई है। ये भी समय कैंटीन से लेकर बैठा है, जब खाली हो जाएगा तो उसको पता नहीं चलेगा। सो गाइस, इसका नाम है युवांश। इसको हम प्यार से बुलाते हैं यू। सो ये मेरा छोटा भाई है एंड मैं इसकी बड़ी बहन हूँ। हमारी भी एक बड़ी बहन है जो मैं आपको स्कूटी वाले ब्लॉग में दिखाया था, वो स्कूटी से रहती है। सो गाइस, इस ब्लॉग में हम इसके बारे में बात करने वाले हैं। मैं जानती हूँ कि ये सबके पास होगा, बट मेरे पास अभी नया आया है। मेरे पास कोई टॉपिक भी नहीं था। मेरे को भी पता था कि यूनिकॉर्न कट होती है, बट मेरे पास कोई टॉपिक नहीं था। अभी मेरा डांस करने का मन नहीं था। अब जब मैं डांस डालूंगी ना, वो डांस डालूंगी। बट इसमें आपको कमेंट करना है कि मैं नेक्स्ट कौन सी वीडियो डालूँ। नेक्स्ट मैं डांस डालने वाली हूँ, तो इससे नेक्स्ट मैं कौन सा डालूँ आपको कमेंट करना है। और जिसने नहीं किया ना, चलो देखेंगे। गाइस, मैं शायद 15-16 दिन मैं ब्लॉग्स नहीं बना पाऊंगी, क्योंकि मैं कहीं जा रही हूँ। कहीं नहीं, मैं नानी के घर जा रही हूँ। सो मैं 15 दिन ब्लॉग नहीं बना पाऊंगी। उसके बाद फिर से फिर हम दोबारा बनाएंगे। गाइस, मैं जानती हूँ मैं रोज मेरे चैनल पर ब्लॉग नहीं डाल पाती हूँ इसी रीजन से घर के। और मेरे को अपना काम करना होता है, वर्ल्ड चल लेना, वर्ल्ड को करना होता है, बैग लगाना होता है, सारा कुछ सामान निकालना होता है, इसको भी देखना होता है, इसको भी बढ़ाना होता है। पढ़ता तो है नहीं जल्दी से। सो गाइस, ये टॉम्स का यूनिकॉर्न किट है। अब इसको अनबॉक्स करने वाले हैं। सबसे पहले आपको इसको। तो गाइस, ये कुछ सामान ऐसे आया है और शायद ये ज्योमेट्री बॉक्स में रखने के लिए आया है। यहाँ हमारे ज्योमेट्री बॉक्स दिया है और ये सामान दिया है। तो पहले कुछ सामान दिखाएंगे। सबसे पहले ये शॉर्पनर एंड रबर। ये देखो, पिंक एंड गाइस, इसको पिंक भी पसंद है। कलर्स के नेम्स भी पता है। अच्छा, हमसे पूछते हैं, पहले हमसे पूछते हैं ये कौन सा कलर है। ये कौन सा कलर है? ऑरेंज। और आपने कौन सा कलर पहना है? और ये कौन सा कलर है? पिंक। ये कौन सा है? पिंक। सो गाइस, अच्छा देख सकते हैं, दोनों पिंक पिंक है, कितना क्यूट लग रहा है। मुझे पिंक। मैंने पिंक पिंक पहन रखा है, पिंक का। सो गाइस, जैसे कि आपको दिख रहा है कि मेरे पास है ये स्केल। जो नीचे था ये स्केल था, और ये दो पेंसिल। तो गाइस, अब मैं इसको पकड़ने वाली हूँ ऐसे चॉपस्टिक। एंड ये स्केल, ये भी पिंक कलर का है। अब जिसमें सबसे ज़्यादा चीज़ है वो है ये ब्लैक स्पिनॉन। ये सबसे ज़्यादा दिख रहा है मुझे। एंड अब ये देखने वाले हैं ज्योमेट्री, ये अंदर से कैसी है वो देखते हैं। है तो प्लेन है, इसमें दो बॉक्स है। एक हम यहाँ रख सकते हैं और एक आपको बंद करने के बाद यहाँ ऐसे। इस ब्लॉग में कमेंट करना है कि मैं नेक्स्ट वीडियो कौन सी डालूं। बाय।